सही है, वो आ गई। जरा संभल कर, क्योंकि वो एक डीमन है। मैं आ गई, सावधान इंसान, क्योंकि मैं हूँ पावर। क्या तुम ही हो मेरे पार्टनर? पावर? ये कैसा नाम है पावर? और तुम एक डीमन हो? एक डीमन को डेविल हंटर बनने की इजाजत किसने दे दी? कोई दिक्कत नहीं, दबा के काम करेंगे।